नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो लूफी हिस्ट सिरप का रिव्यू। लूफी हिस्ट सिरप बहुत फेमस है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। ये ड्राई कफ, ओफिंग कफ, स्मोकर्स कफ, क्रोनिक कफ, पोस्ट सर्जिकल कफ के इलाज की बेहतरीन कफ सिरप है। ये जनरिक है, ओटीसी मिलती है। ये लुपिन का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये 100 ml की प्लास्टिक बोतल में आता है। इजी टू यूज, इजी टू ट्रैवल और फूटने की कोई रिस्क नहीं। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 56 रुपीज़। दोस्तों, ये लुपिन का लोगो देखिए यहाँ पे और एक कैप पे भी। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल लुफी सिरप खरीदा है। दोस्तों, ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है। देखते हैं लुफी सिरप का कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये सब्सक्रिप्शन फ्री है। दोस्तों, लुपी सिरप 3 इंग्रेडिएंट से बना है। डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट। डाइफेनहाइड्रामाइन बेस्ट एंटीहिस्टामाइन है। ये कंजेशन और पोस्ट नसल ड्रिप से राहत देता है। सोडियम साइट्रेट म्यूकोलाइटिक है, म्यूकस या बलगम को पतला करता है। अमोनियम साइट्रेट एक्सपेक्टोरेंट है, म्यूकस को थिन करके बाहर निकालता है। इसका साइड इफेक्ट्स भी जैसे कि डिजीनेस, ड्राउजीनेस, हेडेक, लॉस ऑफ एपेटाइट, कॉन्स्टिपेशन, नोसिया और एंग्जाइटी ये सामान्य है, हमेशा होता है ऐसा नहीं। अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, इसकी मात्रा है आधे से 2 चम्मच सुबह शाम आयु के हिसाब से। इसे डॉक्टर की सलाह से लें। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।